Hello, class 12th. So, we'll be starting with our next chapter, which is a poetry lecture upon the shadow, composed by John Donne. So, John Donne was a representative of actually a metaphysical poet of his time, and he actually sets the stages for this metaphysical mode of poetry. um, all the imaginary consequence, all the dictions and all the utterances of imagination. The one person imagines about things, about emotions, about everything. It consists of such kind of poetry. So, the total effect of a metaphysical poem at its best is to startle the reader into seeing and knowing what he has not really noticed or thought about before. Metaphysical poetry is all about our imagination, which we imagine things. Like all Donne's poetry, this poem also reflects an emphasis and on the intellect and wit as against feelings and emotions. So we'll be proceeding with our poem now. Standing still, and I will read to thee a lecture, love and love's philosophy. The lines actually saying us, John Donne is actually commanding us to stand still. To his readers वो ये बोल रहे हैं कि stand still यानी सीधे खड़े रहो और मैं आपके लिए कुछ पढ़ने वाला हूँ. A lecture on love and love's philosophy. These 3 hours that we have spent walking here, two shadows went. What he's saying in these lines, ये जो 3 घंटे हम लोगों ने साथ में बिताए हैं यहाँ पर घूमते हुए इस किनारे पर, 2 shadows हमारे साथ चल रही हैं along with us, which we ourselves produced, जो कि हमने खुद बनाई है. But now the sun is just above our head. अब जो सन है वो हमारे सर के बिल्कुल ऊपर है. We do those shadow trails, और अब हमें वो shadows कम दिखाई दे रही हैं. And to brave clearness all things are reduced. जितनी भी shadows जो हमारे बीच में जो पैदा हो रखी थी, अब वो shadows ऑलमोस्ट गायब हो चुकी, क्योंकि सन हमारे ऊपर है और जो डायरेक्ट एक लाइट पड़ रही है वो हम दोनों पर पड़ रही है और हम दोनों एक दूसरे को क्लियरली देख सक रहे हैं विदाउट एनी शेडोज, विदाउट एनी डाउट्स. सो वाइल्स आर इन्फेंट लव ग्रोज, और इसी से हमारा जो इन्फेंट, जो बचपन का प्यार है, अब वो ग्रो कर रहा है. डिस्गाइजेज डिड एंड शेडोज फ्लो. जितने भी डिस्गाइजेज थे, जितने भी मुखौटे थे, राइट, जितने भी हमने चीज़ें छुपा कर रखी थी, अब वो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं. शेडोज जो हैं वो फ्लो कर गई हैं फ्रॉम अस एंड आर केयर्स, बट नाउ टिज नॉट सो. दैट लव हैथ नॉट अटेन द हाइएस्ट डिग्री. ये जो लव है इसने एक हाईएस्ट डिग्री अटेन की. विच इज़ स्टिल डिलिजेंट लेस्ट अदर्स सी, एक्सेप्ट आर लव एट दिस नोन स्टे. जो चीज़ें हमारे बीच में हैं वो दूसरे लोग भी देख सक रहे हैं, और इसी तरह से इस नून में, इस दोपहर में, इस सूरज की भरी रोशनी में हम देख सकते हैं कि किस तरह से हमारा जो लव है वो ग्रो करता चला जा रहा है. वी शेल ना न्यू शेडोज मेक द अदर वे. अब हमको न्यू शेडोज के ऑल दूसरे अदर वेज बनाने हैं. एज द फर्स्ट वर मेड टू ब्लाइंड. अब चीज़ें जो हैं वो बदल रही हैं. सबसे फर्स्ट पपी लव था, एंड पपी लव इनफैक्ट इन्फेंट लव, बचपन का प्यार. अब जैसे जैसे मेच्योरिटी आती जा रही है दोनों में, तो उस मेच्योरिटी के साथ जो इन्फेंट लव है वो ग्रो कर रहा है, राइट. एक अंडरस्टैंडिंग, एक समझ एक दूसरे में पैदा हो रही हैं. एक दूसरे के लिए जितने भी डाउट्स थे वो ख़त्म हो रहे हैं. एज द फर्स्ट वर मेड टू प्लाइंट अदर्स, these which comes behind will broke upon ourselves and blind our eyes. अब दूसरे शेडोज, जैसे जैसे सन ढलता चला जा रहा है, ये दूसरे शेडोज हमारे पीछे आते जा रहे हैं जिनको हम देख नहीं पा रहे हैं. एज इट कम्स द न्यू प्रॉब्लम्स, द न्यू सर्कमस्टांसेस, और यहीं पर इफ़ आर लव फेंट्स एंड वास्टवर्डली डिक्लाइंड, यहीं पर अगर हमारा प्यार फेल हो जाता है और हम एक दूसरे पर भरोसा नहीं कर पाते हैं, तो we are not heading towards a true love.
To me thou falsely thine, and I to thee mine actions shall disguise. The morning shadows were away, but these grow longer all the day. Now, in these lines, he's actually saying true love actually doesn't need any kind of shadows. It just need honesty, dedication, and sacrifice. And if we grow older together, if we grow mature in our love together, ये जो aspects हैं अपने आप हमारे प्यार में आते चले जाएंगे, अपने आप हमारे रिलेशनशिप में आते चले जाएंगे. बट दीज ग्रो लॉन्गर ऑल द डे. और जैसे जैसे हमारा प्यार बढ़ता चला जाएगा, ये जो वर्च्यूज़ हैं ये भी ग्रो लॉन्गर करते चले जाएंगे. बट ओ लव्स डे इज़ शॉर्ट इफ लव डिके. जो जिस प्यार में भरोसा, विश्वास, करेज ये सब चीज़ें नहीं हैं, वो लव क्या हो जाएगा, डिके हो जाएगा, यानी कि सड़ जाएगा. और उस प्यार का जो टाइम है, जो टाइम स्पैन है, वो हमेशा शॉर्ट रहेगा. लव इज़ अ ग्रोइंग और फुल कॉन्स्टेंट लाइट. लव एक ग्रोइंग कॉन्सेप्ट है, एक फुल कॉन्स्टेंट लाइट है, एक रोशनी है. एंड हिज फर्स्ट मिनट आफ्टर नून इज़ नाइट. और उसके बाद हर लाइट के बाद नाइट ज़रूर आती है, लेकिन हमें उसमें स्ट्रांग बने रहना है, जिसमें कि करेज, सेक्रीफाइस और लॉयल्टी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है. सो दिस वॉज आवर पोएम and I hope you liked it. We'll be doing the question answers very soon and the reference to context as well. Thank you so much. Read your poem clearly. Keep one dictionary with you. Search for new words. And thank you so much.